यार दोस्तों माशाल्लाह से बाकी तो ठीक हो गया। अभी ये ब्लैक जो है ना, ये इसमें अल्लाह ना करे कि इसको कुछ हो, बट ये भी अब उस तरह हो रहा है हल्का हल्का, क्योंकि पहले था वो देखिए वो उसका फेस अभी तो माशाल्लाह से कवर हो गया है। अभी ये जो है ना बिल्कुल ये सुस्त हुआ हुआ है, पता नहीं कोई समझ नहीं आ रही। और इस तरह ना हल्का से ये पैरालाइज होता जा रहा है हल्का फुल्का ना। तो बस अभी जिसको भी पता है भाई, किसी भाई को पता है, तो कुछ भाइयों ने तो माशाल्लाह से बड़ा सपोर्ट किया, बहुत जो है ना कमेंट में बताया सारों ने। इसी तरह अगर किसी और को भी पता है तो कमेंट में लाजमी बताएं कि इनको मैं क्या जो है ना ऐसी मेडिसिन दूँ ताकि ये ठीक हो जाए।